ऐसे जवाब दो कि तुमसे जलने वालों की फट के हाथ में आ जाएगी। फर्स्ट, अगर कोई बोले कि तेरी तो कोई औकात ही नहीं है तो तुम कहो औकात तो मेरी इतनी है कि मैं तेरे जैसे लोगों को 1 सेकंड में खरीद सकता हूँ। सेकंड, अगर वो बोले तुम्हारा बाप भी इसमें तेरी कोई मदद नहीं कर सकता है तो तुम कहो मेरे बाप पर मत जा भाई, क्योंकि मेरे बाप की औकात वहाँ से शुरू ही होती है जहाँ से तेरी सोच खत्म हो जाती है। थर्ड, अगर कोई बोले तू तो बस फालतू की बातें करते रहता है तो तुम कहो तेरे जैसे लोगों को समझने के लिए फालतू बातें ही काफी है, क्योंकि असली बात समझना तेरी बस की बात ही नहीं है। और हाँ, फालतू की वीडियो को देखने से अच्छा है मुझे सब्सक्राइब कर लो दोस्त।